रांची को कहा जाता है सिटी ऑफ वाटरफॉल्स, क्योंकि यहाँ हर 40 किलोमीटर पर आपको दिखते हैं कुछ ऐसे वाटरफॉल्स। और इन्हीं वाटरफॉल्स में से एक बहुत ही खूबसूरत और ऑफ-बीट वाटरफॉल है सीता फॉल। रांची के फेमस सरजोना वाटरफॉल से महज 5 किलोमीटर दूर बसा ये वाटरफॉल इतना ऑफ-बीट है कि आज मेरे अलावा महज 5-7 लोग ही हैं जो यहाँ घूमने आए हैं।